चैनल राज शर्मा व्लॉग्स। तो कैसे हो गाइस आप सभी लोग, आई होप आप लोग सभी मज़े में होंगे गाइस। तो अभी मेरे सामने देख पा रहे हो मैं आया हूँ सोलंग नाला। तो यहाँ पे गाइस आज के दिन में बिल्कुल भी मैं पहली बार ऐसा देख रहा हूँ अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल एक भी पीपल नहीं है, कोई क्राउड ही नहीं है गाइस। इसे तो ओपन रखा है, रोपवे ओपन रखा है, बाकी चारों ओर देख सकते हो आप बिल्कुल खाली है गाइस। तो मुझे परेशानी हो रही है गाइस इस टाइम। तो कोरोना के चलते गाइस सबका कोरोना ने सब कुछ तहस नहस कर दिया है। तो वीडियो को देखते रहिए, अंत तक दिखाते हैं आपको, एक राउंड मारते हैं यहाँ पे। तो कैसा है सोलंग नाले का इस टाइम व्यू और कौन सी कंडीशन है, तो वीडियो में बने रहे। अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो यहाँ पे क्राउड बिल्कुल भी नहीं है गाइस, बिल्कुल भी क्राउड नहीं है, कोई एक आदमी भी दिखाई नहीं दे रहा है। अभी टाइम जो है गाइस शाम के 6:30 बज चुके हैं। तो बिल्कुल बिल्कुल खालीपन है गाइस। मैं तो रियल प्रॉमिस करूँ फर्स्ट अगेन ऐसा जो कंडीशन देख रहा हूँ यहाँ पे जो बना है, बिल्कुल एक भी आदमी नहीं है गाइस। सोलंग नाला टोटली खाली है, बिल्कुल पूरा खाली है। तो 2019 में गाइस मैं यहाँ पे आया था लगभग 18 या 19 बार। तो गाइस उस टाइम काम भी बहुत हुआ कर रहा था, टैक्सी का काम, और क्लाइंट भी बहुत अच्छा रहता था उस टाइम। तो लॉकडाउन के बाद गाइस सारा सिस्टम तहस नहस हो गया है। देख सकते हो द कैफे हस्की बिल्कुल खाली, कोई कस्टमर नहीं गाइस, कोई क्लाइंट नहीं, सोलंग नाला बिल्कुल खाली। तो हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हुई थी पहले गाइस, बारिश हुई थी। तो मैं जाने वाला हूँ सामने, जहाँ से रोपवे है गाइस लगा हुआ, वहाँ पे दिखाते हैं आपको। तो यार गाइज मेरा मन ही नहीं किया ब्लॉग करने का, बिकॉज देयर इज़ नोबडी, और कोई मन ही नहीं किया। तो हम निकल चुके हैं मनाली से वापस। अभी हम सोलांग वैली होटल के पास है गाइज, तो रिजॉर्ट जो है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना है, वीडियो को बीच में अधूरा देके ना छोड़े गाइज। अभी मैं दिखाने वाला हूँ टैंगो चार्ली ब्रिज आपको, जिस ब्रिज पे सनी देओल के जो बॉर्डर फिल्म की शूटिंग हुई थी गाइस। तो
टैंगो चार्ली ब्रिज दिखाऊंगा आपको, वीडियो को ज़रूर देखें गाइस। तो मैं पहुंच गया हूँ टैंगो चार्ली ब्रिज गाइस, देख सकते हो मनाली में स्थित है ये टैंगो चार्ली ब्रिज। तो अभी क्रॉस कर रहे हैं हम गाइस टैंगो चार्ली ब्रिज। टैंगो ब्रिज के नाम से गाइस इसको जाना जाता है। अगर गाइस वीडियो को एंजॉय कर रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर करें। वीडियो में बने रहिए, आगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ गाइस जो यहाँ के बहुत ही ब्यूटीफुल जो यू टर्न्स है मनाली के, जो 3 यू टर्न्स एक साथ में गाइस उनको दिखाऊंगा, तो वीडियो को देखना है अंत तक। यू टर्न के पास गाइस, अभी मैं लेने वाला हूँ पहला यू टर्न, उसके बाद लूँगा सेकंड और उसके बाद तीसरा। तो यहाँ से मनाली का व्यू भी बहुत ही ज़बरदस्त दिखता है, तो वीडियो को देखते रहिए गाइस। तो ये सेकंड यू टर्न भी ले लिया मैंने गाइस। तो डॉगी गाइस अटैक के लिए दौड़ गया था मेरे पीछे। तो सामने जो ट्रक्स देख सकते हैं गाइस आप, ये लोड होके गाइस इनमें कुछ सामान लाएगा, या तो लाहौल का होगा या तो कहीं स्पीति साइड जा रहे हैं गाइस, ये देख सकते हो आप। तो ये तीसरा यू टर्न है गाइस। तो वीडियो को करते हैं एंड गाइस, तो मिलते हैं एक नए ब्लॉग में। टेक केयर।